Now we will do this count if in the pivot way. Okay, so I will go to the main data. I will do control A, select all data, alt and V, or you can directly go from insert, then from table range. I will now click on existing worksheet, then this location window will pop up. Then after you come to your file where you want to get data, I will make it click this cell here and press on enter. Now it has appeared here. Now I'll take department in the column, in the row, my mistake. Then after gender in the row, then for count you can choose anything. I will just check employee ID in the value because we'll do the counting, so you can get the counting. Now right click here, pivot option, display classic pivot. Okay, and I will remove the subtotal B. Now you can see here accounting 53, accounting 53. Let me close this one. Accounting 53, 43, 78, engineering male, female. Now I will agenda, I will sort it by A to Z, male, female, symbol. So now we are understanding the pivot. So the pivot window is not open. We click on show field listing. Now I want to add authenticity after gender, but here it has been added before gender. So I can simply click on here and move it after gender. Now we can see gender total is showing up. Now click on subtotal, remove subtotal. Now I want this accounting and gender to be repeated. I will right click here. Then after I will go to field setting, layout, repeat item level. So now you can see same as here. Field setting, outlet, repeat item levels. So it is going here. Now you, if you want to move anything front and back, you can simply move it from here. And if you want to do total, subtotal, come here and do the subtotal. And you can sort it by here also, department, aging. So now we are understanding the pivot. So the pivot window is not open. We click on show field listing. Now I want to add authenticity after gender, but here it has been added before gender. So I can simply click on here and move it after gender. Now we can see gender total is showing up. Now click on subtotal, remove subtotal. Now I want this accounting and gender to be repeated. I will right click here. Then after I will go to field setting, layout, repeat item level. So now you can see same as here. Field setting, outlet, repeat item levels. So it is going here. Now you, if you want to move anything front and back, you can simply move it from here. And if you want to do total, subtotal, come here and do the subtotal. इस जगह में देखा जाए तो यहाँ पे एक बोनस है, बोनस में परसेंटेज आता है, ठीक है? ये डेटा प्रॉपर नहीं आ रहा है, इसको विटिन बॉक्स फिट करना है, पूरा सिलेक्ट करके आप डबल क्लिक करो किसी कॉलम में, विटिन बॉक्स प्रॉपर आ जाएगा। मैं क्या प्रिफर करता हूँ, कंट्रोल ए करके ऑल्ट ओ सी ए प्रिफर करता हूँ, विदाउट माउस टचिंग मेरा ये हो जाता है। अब बोनस को छोड़ो, मैं यहाँ पे फिल्टर लगा हुआ है, कंट्रोल सी प्लस फिल्टर लगाया है, मैं तो सॉर्टिंग कर लेता हूँ, एम्प्लॉई आईडी वाइज सॉर्टिंग हो गया। अब मैं आता हूँ बोनस में, बोनस में देख रहे हो आप यहाँ पे यहाँ परसेंटेज है, अब परसेंटेज में पॉइंट लिख के परसेंटेज नहीं, यहाँ पे कंट्रोल करके कंट्रोल एफ1 करूंगा, यहाँ पे होम पे जाके जनरल नीचे परसेंटेज होता है, परसेंटेज सेलेक्ट करूंगा, ये परसेंटेज हो गया, दो डॉट आ रहे, डबल एरो से परसेंट का डॉट हटा दूंगा। डेटा को मूव करना, लेट से ये है हेलरी होंग, हेलरी को मूव करना है ऊपर में, तो मैंने शिफ्ट स्पेस किया, सिलेक्ट हो गया, कंट्रोल एक्स किया, एल एन से पहले शिफ्ट स्पेस किया, कंट्रोल शिफ्ट प्लस किया, ठीक है? फिर से करता है, ज्यादा याई को मूव करना है, शिफ्ट स्पेस किया, कंट्रोल एक्स कट किया, एल एन से पहले शिफ्ट स्पेस, कंट्रोल प्लस किया, मूव हो गया नीचे से ऊपर, ठीक है? मूव करने के लिए सिंपल है, एलाइस 16 को मूव करना है, एलाइस 10 को मूव करना है, शिफ्ट स्पेस किया, सिलेक्ट हो गया, कंट्रोल एक्स किया, शिफ्ट स्पेस किया, कंट्रोल शिफ्ट प्लस किया, मूव हो गया। हम सीखेंगे हम रो कॉलम कैसे इंसर्ट करते हैं। लेट्स हमें एक रो इंसर्ट करना है, हम शिफ्ट स्पेस करेंगे, रो सिलेक्ट हो जाएगा, कंट्रोल शिफ्ट प्लस करेंगे, रो इंसर्ट होगा। कॉलम इंसर्ट करना है, कंट्रोल स्पेस करेंगे, कॉलम सिलेक्ट होगा, कंट्रोल शिफ्ट प्लस करेंगे, कॉलम इंसर्ट हो जाएगा।
हमें कॉलम डिलीट करना है। अगेन कंट्रोल स्पेस करें, कॉलम सिलेक्ट होगा, कंट्रोल माइनस करें, कॉलम डिलीट हो जाएगा। रो डिलीट करना है, शिफ्ट स्पेस रो सिलेक्ट हो जाएगा एंड कंट्रोल माइनस से रो डिलीट हो जाएगा। ठीक है, सो मैंने कहा शिफ्ट कंट्रोल स्पेस कॉलम सिलेक्ट कंट्रोल शिफ्ट प्लस कंट्रोल माइनस शिफ्ट स्पेस कंट्रोल शिफ्ट प्लस कंट्रोल माइनस। हम ग्रुपिंग अनग्रुपिंग करेंगे, हमें देखना है एम्प्लॉय का सैलरी कितना है। अब एम्प्लॉय का सैलरी नहीं, बार बार राइट साइड जाना पड़ रहा है, तो मैं क्या करूंगा, डेटा ज्यादा है, कंट्रोल स्पेस करके कॉलम सेलेक्ट करूंगा, शिफ्ट एरो के साथ राइट जाऊंगा जहां तक करना है, तो अमाउंट से पहले तक ग्रुपिंग करना है, अमाउंट देखना मुझे, तो कंट्रोल शिफ्ट ऑल्ट सॉरी शिफ्ट ऑल्ट राइट एरो से ग्रुपिंग हो जाएगा, लेफ्ट एरो से ग्रुपिंग हट जाएगा। तो राइट एरो किया, ऊपर आपको दिख रहा है ये प्लस का साइन आ गया, इस पर क्लिक किया मैंने, अब देखो नाम और सैलरी दिख रहा है मेरे को। अब इसको मैं खोल दिया वापस। अब मानो मुझे जेंडर भी देखना है, जेंडर क्या है, तो जेंडर को भी हटाना है, कंट्रोल स्पेस किया, ऑल शिफ्ट लेफ्ट एरो किया, ये बीच से ग्रुपिंग ब्रेक हो गया। अब मैं इस पर क्लिक किया, इस पर क्लिक किया, अब नाम और सैलरी दिख रहा है। लेट से मुझे एक और ग्रुपिंग ऐड करना है एनवल को, तो ऑल शिफ्ट प्लस एक और ग्रुपिंग ऐड हो गया। अब कमीशन शिफ्ट देख सकता हूँ मैं। हम ग्रुपिंग अनग्रुपिंग करेंगे, हमें देखना है एम्प्लॉय का सैलरी कितना है। अब एम्प्लॉय का सैलरी नहीं, बार बार राइट साइड जाना पड़ रहा है, तो मैं क्या करूँगा, डेटा ज़्यादा है, कंट्रोल स्पेस करके कॉलम सेलेक्ट करूँगा, शिफ्ट एरो के साथ राइट जाऊँगा जहाँ तक करना है, तो अमाउंट से पहले तक ग्रुपिंग करना है, अमाउंट देखना है मुझे, तो कंट्रोल शिफ्ट ऑल्ट सॉरी शिफ्ट ऑल्ट राइट एरो से ग्रुपिंग हो जाएगा, लेफ्ट एरो से ग्रुपिंग हट जाएगा। तो राइट एरो किया, ऊपर आपको दिख रहा है ये प्लस का साइन आ गया, इस पर क्लिक किया मैंने, अब देखो नाम और सैलरी दिख रहा है मेरे को। अब इसको मैं खोल दिया वापस। अब मानो मुझे जेंडर भी देखना है, जेंडर क्या है, तो जेंडर को भी हटाना है, कंट्रोल स्पेस किया, ऑल शिफ्ट लेफ्ट एरो किया, ये बीच से ग्रुपिंग ब्रेक हो गया। अब मैं इस पर क्लिक किया, इस पर क्लिक किया, अब नाम और सैलरी दिख रहा है। लेट से मुझे एक और ग्रुपिंग ऐड करना है एनवल को, तो ऑल शिफ्ट प्लस एक और ग्रुपिंग ऐड हो गया। अब कमीशन शिफ्ट देख सकता हूं मैं। हमने सम इफ फॉर्मूला लगा के मल्टीपल कंडीशन लगाया फाइनेंस एंड मेल पे, ठीक है, मेल पे। तो जब इसको मैंने फीमेल पेस्ट किया यहां पे, तो मूव हो गया ये देखो, तो इसको और डेटा ही मूव हो रहा है, जे कॉलम में अपना सैलरी था मेन डेटा में, अब यहाँ पे के मूव हो गया, तो अब फ्रीज करना पड़ेगा। फ्रीज के डॉलर प्रेस करते शॉर्टकट F4, मैंने F4 प्रेस कर दूंगा, डेटा फ्रीज हो गया, डी कॉलम फ्रीज हो गया। यहाँ पे मेरे को सिर्फ ये ए फ्रीज होना है, मैं आगे मूव को तो ये मूव नहीं होना चाहिए, तो सिर्फ मैं यहाँ पे ए फ्रीज कर दूंगा डॉलर मैनुअल डाल के, यहाँ डेटा फ्रीज कर दूंगा। ठीक है, इस बार कॉपी करके पेस्ट करूंगा मैं यहाँ पे कंट्रोल वी। अब देखो क्या होता है, जब यहाँ पे मूव किया, ये मूव हो गया सी टू डी, बिकॉज क्योंकि डी फ्रीज नहीं किया था, सिर्फ सी फ्रीज किया था। एट द सेम टाइम ये ए कॉलम फ्रीज नहीं हुआ, ए कॉलम फ्रीज हुआ, मूव नहीं हुआ, क्योंकि हमने इसको फ्रीज नहीं किया। सो फॉर्मूला पेस्ट करता हूँ समीफ का। अब देखो यहाँ पे क्या, जे जे का के के, सारे फॉर्मूला सारे सेल रेंज मूव हो गए, के के मूव हो गया, ई मूव हो गया। तभी क्या करेंगे, पहले फ्रीज कर देंगे, ये डेटा सेट से आ रहा है रेंज का, रेंज को एफ फोर से फ्रीज किया, डेटा को फ्रीज किया एफ फोर से। ठीक है, फिर यहाँ पे हमने ऑलरेडी फाइनेंस फ्रीज किया है, कॉलम रो को फ्रीज नहीं करेंगे, हम चाहते हैं कि रो मूव हो, जिस नीचे जाएंगे तो रो मूव होना चाहिए। डेटा में एफ कॉलम है क्राइटेरिया, इसके ऊपर मेल है, मेल को मैं क्या कर दूंगा, वन फ्रीज कर दिया मैंने। ठीक है, इंटर करूंगा मैं, इसको कॉपी करके जब यहाँ पेस्ट करूंगा कंट्रोल भी, तो देखो ये चेंज हो गया। यहाँ पे क्या हो रहा है, फीमेल मूव, मेल से फीमेल मूव हो गया, डिपार्टमेंट मूव हो रहा है ए फाइनेंस, क्योंकि यहाँ पे मैंने ए फ्रीज किया है, ए कॉलम फ्रीज किया तो ए में मूव होगा। अब वैसे ही डी में मैंने वन फ्रीज किया, तो वन में फ्रीज होगा, ऊपर से नहीं जाएगा वो। अब यहाँ पे क्या हुआ, जब कॉपी पेस्ट किया मैंने मेल को यहाँ से यहाँ पे, तो मेरा मेल तो मूव हो गया, बट फिर ये भी मूव हो गया, जो फ्रीज करना हमें, फ्रीज करने का हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपना डेटा को F4 करके डीडी फ्रीज कर देंगे, यहाँ पे रो फ्रीज कॉलम फ्रीज करेंगे, ए को टू को फ्रीज नहीं कर रहे हम यहाँ पे, फिर यहाँ पे पूरा फ्रीज कर देंगे। यहाँ पे हमने क्या किया है, कॉलम को ओपन रखा है, रो को फ्रीज किया है,
तो जब इसको हम कंट्रोल से डाउन करता हूं, मैं कंट्रोल से कंट्रोल भी कर रहा हूं, यहां पे मैंने जे जो फ्रिज नहीं के सम रेंज को फ्रिज नहीं के सम रेंज फ्रिज करने के बाद कंट्रोल भी, अब क्या हो रहा है जब मूव किया फाइनेंस वही पे, क्योंकि फाइनेंस मैंने क्या सिर्फ ए कॉलम फ्रीज किया, रो फ्रीज नहीं किया। अब फीमेल मेल से फीमेल मूव हो गया यहाँ पे, क्योंकि मैंने यहाँ पे रो फ्रीज किया है, कॉलम फ्रीज नहीं किया। अब हम रो फ्रीज कर सीखेंगे। फॉर एग्जांपल अभी यह क्या है कि टॉप रो फ्रीज नहीं है, हम जिस नीचे आएंगे ना तो हेडर गायब हो गया, मुझे पता नहीं कौन सा हेडर क्या बोलता है, तो सबसे ऊपर आ जाएंगे, हमें कहाँ से फ्रीज करना है, उस सेल के नीचे उस रो के आगे जाके ऑल डब्ल्यू एफ फ्रीज कर देंगे। अब क्या हो गया, मैं हेडर फ्रीज हो गया देख सकते हो, साथ ही साथ मैं लेफ्ट साइड भी फ्रीज किया है, लेफ्ट साइड में नेम के बाद की चीजें फ्रीज हो गई है, मैं राइट से जाऊंगा ये फ्रीज हो रखी है, ठीक है। फिर से ऑल डब्ल्यू एफ फ्रीज, ऑल डब्ल्यू एफ फ्रीज, शॉर्टकट यही है, ऑल डब्ल्यू एफ फ्रीज, ऑल डब्ल्यू एफ अनफ्रीज। पहले हम हेडर फ्रीज कर लेंगे, ऑल डब्ल्यू एफ फ्रीज पैनल, ठीक है, सॉरी यहाँ पे करते हैं एक बार, नाम के बाद ऑल डब्ल्यू एफ फ्रीज पैनल कर लिया, तो मैं हेड नेम और हेडर फ्रीज हो गया। अब डेटा है, हमें हमेशा चेक करके डेटा को वैलिडेट करना, पर जो इन केस, इस केस में एम्प्लॉय आईडी हमेशा, मैं शॉर्ट कर लेता हूं इंटीजर से, एम्प्लॉय आईडी से भी यूनिक होना चाहिए हमेशा। तो हम क्या करेंगे, होम पे जाके कंडीशन फॉर्मेटिंग में करके हाईलाइट सेल हैविंग डुप्लीकेट वैल्यू, तो इससे क्या दिख रहा है कि एक ही एम्प्लॉय दो दो अलग अलग बंदे को असाइन हुआ है। ऐसे कितने केसेस से देखने के लिए यहाँ पे सॉर्ट बाय कलर कर सकते हैं, तो पहले कलर वाला पूरा आ गया जितने डुप्लीकेट है, मैं क्या फिल्टर बाय कलर करता हूँ, फिल्टर बाय कलर ये वाला। अब कितने हैं मुझे दिख रहा है 172 ऐसे एम्प्लॉय आईडी है जो एक ही आईडी दो तीन बंदे को असाइन किया हुआ है। अब मैं आपको भेज दूंगा भाई, आपने गलत असाइन किया, इसको करेक्ट करो। ये डेटा है एम्प्लॉय डेटा, आपको पता है हेडर भाग गया, तो नीचे हेडर जा रहा है, कौन सा हेडर क्या है, लेफ्ट साइड नाम जा रहा है, मैं नाम और हेडर फ्रीज करना है, तो हेडर के नीचे और नाम के बाद में एक सेल पे आ जाऊंगा जहां से फ्रीज करना है, ऑल डब्ल्यू एफ करूंगा, ठीक है, फ्रीज पैनल पे क्लिक कर दूंगा, पैनल फ्रीज हो गया मेरा। अब नीचे आऊंगा हेडर वैसे ही रहेगा, एंड राइट साइड में आऊंगा तो मेरा नाम भी वैसे ही रहेगा, आई कैन सी किस नाम में कितना सैलरी है। अब मैं जब एनुअल सैलरी नाम चेक करूंगा भाग जा रहा है, लेट से नाम आ गया एनुअल सैलरी भाग जा रहा, मुझे ग्रुपिंग करना है, कंट्रोल स्पेस से कॉलम सिलेक्ट होता है, मुझे कहाँ तक ग्रुपिंग करना है, मुझे सैलरी से पहले तक ग्रुपिंग करना है, तो सैलरी से पहले तक ग्रुप सिलेक्ट करूंगा, ऑल शिफ्ट राइट एरो सिलेक्ट प्रेस करूंगा, इससे क्या ग्रुपिंग हो गया, फिर ऑल शिफ्ट लेफ्ट एरो ऑन ग्रुपिंग, ऑल शिफ्ट राइट एरो ग्रुपिंग, ऑल शिफ्ट लेफ्ट एरो ऑन ग्रुपिंग, ग्रुपिंग वाले प्लस बटन पे प्रेस कर दो। अब देखो ये क्या है, आपको इजिली नाम दिख जाएगा यहाँ पे, ये फॉर्मेट जो है नंबर में है, कहीं कहीं डेट पे है, ठीक है, कई परसेंटेज पे, लेकिन सॉफ्टवेयर में अपलोड कर दो कोई भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में, तो आपको जनरल फॉर्मेट चाहिए होता है, तब कंट्रोल शिफ्ट टिल्ड से आपको जनरल फॉर्मेट लेके आ सकते हो, टिल्ड होता है एस्केप के जस्ट नीचे वन से जस्ट पहले, ठीक है, और वापस नंबर फॉर्मेट लेके आना है इसको, तो कंट्रोल शिफ्ट वन से नंबर फॉर्मेट होता है, ऑल्ट एच 9 से डेसिमल रिड्यूस होता है, ऑल्ट एच 0 से डेसिमल इंक्रीज होता है, बोनस के लिए होता है कंट्रोल शिफ्ट 5 परसेंटेज, आई मीन परसेंटेज कंट्रोल शिफ्ट 5, डेट के लिए होता है कंट्रोल शिफ्ट 3, ठीक है, एग्जिट डेट के पास से कंट्रोल शिफ्ट 3, टाइम यहाँ पे कहीं नहीं, टाइम के लिए होता है कंट्रोल शिफ्ट 2, ठीक है, अकाउंटिंग लेके आना है तो कंट्रोल शिफ्ट 5 कर लो, सॉरी 4 कर लो, या कंट्रोल शिफ्ट डॉलर कर लो, कंट्रोल शिफ्ट 1 नंबर है, कंट्रोल शिफ्ट 4 से आपका अकाउंटिंग फॉर्म में आ जाता है, ठीक है, ये है नंबर को भी हम कंट्रोल शिफ्ट 1 नंबर फॉर्मेटिंग कर ऑल्ट एच 9, ऑल्ट एच 9 करके डेसिमल हटा दिए, ये फॉर्मेट जो है नंबर में है, कहीं कहीं डेट पे है, ठीक है, कई परसेंटेज पे, लेकिन सॉफ्टवेयर में अपलोड कर दो कोई भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में, तो आपको जनरल फॉर्मेट चाहिए होता है, तब कंट्रोल शिफ्ट टिल्ड से आपको जनरल फॉर्मेट लेके आ सकते हो, टिल्ड होता है एस्केप के जस्ट नीचे वन से जस्ट पहले, ठीक है, और वापस नंबर फॉर्मेट लेके आना है इसको, तो कंट्रोल शिफ्ट वन से नंबर फॉर्मेट होता है, ऑल्ट एच 9 से डेसिमल रिड्यूस होता है, ऑल्ट एच 0 से डेसिमल इंक्रीज होता है, बोनस के लिए होता है कंट्रोल शिफ्ट 5 परसेंटेज, आई मीन परसेंटेज कंट्रोल शिफ्ट 5, डेट के लिए होता है कंट्रोल शिफ्ट 3, ठीक है, एग्जिट डेट के पास से कंट्रोल शिफ्ट 3, टाइम यहाँ पे कहीं नहीं, टाइम के लिए होता है कंट्रोल शिफ्ट 2, ठीक है, अकाउंटिंग लेके आना है तो कंट्रोल शिफ्ट 5 कर लो, सॉरी 4 कर लो,
या कंट्रोल शिफ्ट डॉलर कर लो, कंट्रोल शिफ्ट वन नंबर है, कंट्रोल शिफ्ट फोर से आपका अकाउंटिंग फॉर्म में आ जाता है, ठीक है। ये है नंबर को भी हम कंट्रोल शिफ्ट वन नंबर फॉर्म नहीं कर, ऑल्ट एच नाइन, ऑल्ट एच नाइन करके डेसिमल हटा दे। हम सीखेंगे कि फर्स्ट नाम बाहर कैसे निकालते हैं। लेट्स इसमें फर्स्ट नाम निकालना है, तो यहाँ पे क्लिक करके फर्स्ट नाम कॉपी कर लेंगे। F2 से एडिट किया, नीचे यहाँ पे फर्स्ट नाम कॉपी किया, यहाँ पेस्ट किया। अब मैं भी कंट्रोल ई प्रेस करूंगा, कंट्रोल ई क्या करता है, फ्लैश फिल करता है, ऑल्ट ओ सी ए। अब देखो सबका पहला नाम बाहर आ गया, इसको फ्लैश फिल कहते हैं, ठीक है। पहले हम फिल्टर लगाएंगे शिफ्ट स्पेस करके कंट्रोल शिफ्ट एल, एक बार इसको हम सॉर्टिंग कर लेते हैं एम्प्लॉय आईडी से ए टू जेड, एम्प्लॉय आईडी सॉर्टिंग हो गया, ठीक है। फिट टू कंटेंट कर लेते हैं और ओ सी ए, ठीक है। अब हमें कंडीशनल फॉर्मेटिंग लगाना है, कंडीशनल फॉर्मेटिंग का देखना है, सिलेक्ट करेंगे पूरा डेटा, हमें कंडीशनल फॉर्मेटिंग लगाना है, लेट्स से डायरेक्टर कॉलम जॉब डिस्क्रिप्शन में कंडीशनल फॉर्मेटिंग, हाईलाइट सेल रूल, टेक्स्ट दैट कंटेंस डायरेक्टर्स, करते जितने डायरेक्टर सब कंडीशनल फॉर्मेटिंग से हो गया। लेट्स से हमें नंबर पे करना है, एज पे करना है, कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाएंगे, नंबर फिल्टर बिटवीन कर लेते हैं, हमें निकालना है 40 to 60। नाउ वी विल अंडरस्टैंड दिस स्लाइसर। Here you can see there are multiple things, country, city. Now I can add here from which country how many accounting team has been hired, but it the data will be very expanded and it will not look good. But the client want cream product, so we will use slicer for that. Okay, so it is in the insert tab. Let me show you. When I enlarge my sheet, in insert this is slicer, which I will click. Then I will click on slicer now. And I will click the country and city. These two window will appear here, city and country. Let's put one down by down. Now you can see here, if I click on Austin, now it is showing only Austin, how many accounting are there, for Belgium, how many are there, from this department, this city. So we've taken United States. Now if I take Brazil, in Brazil, these are the state. So pivot slicer part 3. When I'm selecting this country, okay, then it is showing that these three are their city and these are not. So when I select country, this other should, the individual should, other country city should not appear. So I select on right click here, slicer setting, I'll go to slicer setting. Then I will, hide items with no data. If I select this one, now if I select Brazil, only Brazil city will be visible. If I select China, only China city will be visible. If I select United States, only United States will be visible. Then you can select on Columbus, Chicago, Austin, whatever, in China, these four cities are there. So filter slicer part 2. यहाँ पे हमने देखा country and city. मैं country ऊपर move करता हूँ, city को नीचे move करता हूँ, ठीक है। मैं country का window थोड़ा छोटा कर दूँगा यहाँ से, I will minimize a little, and this will here city. Now when I click on country, you can see some are dark bolded and some are faded. So faded meaning in Brazil, those are not the city. If I select China, these are the four city which of China. And click on United States. Brazil, this is state, city, China, this city, there's 46 employee from Chengdu. From United States, if I select Miami, there are how many? 112. You can also hide this and you can see total amount. Now we will understand the slicer. Here you can see there are multiple things, country, city. Now I can add here from which country, how many accounting team has been hired.
but it the data will be very expanded and it will not look good. But the client want cream product, so we will use slicer for that. Okay, when enlarge my sheet, in insert, this is slicer which I will click, and I will click the country and city. These two window will appear here, city and country. Let's put one down by down. Now you can see here, if I click on Austin, now it is showing only Austin, how many counting are there. For Belgium, how many are there from this department, this city. So we've taken United States. Now if I take Brazil, in Brazil these are the state. Now we will understand the slicer. Here you can see there are multiple things, country, city. Now I can add here from which country, how many accounting team has been hired, but it the data will be very expanded and it will not look good. But the client want cream product, so we will use slicer for that. Okay, when enlarge my sheet, in insert, this is slicer which I will click, and I will click the country and city. These two window will appear here, city and country. Let's put one down by down. Now you can see here, if I click on Austin, now it is showing only Austin, how many counting are there. For Belgium, how many are there from this department, this city. So we've taken United States. Now if I take Brazil, in Brazil these are the state. So now we will understand how to use slicer. So this is pivot data. Now you can see their country and city. Now we want to know from which country, how many people are working, or which city, how many people are working. We can add in this pivot, but it will expand the data and it will not look good to client. So client want cream products. So we will enlarge. Let me show you from where I will insert the slicer. In insert, there is slicer option here. So this one I will use. I'll click on slicer and I click on country and city and I will click on OK. Okay, then I will enlarge it and I will move this here. City on the down, country on the top. I will reset this data here. Now I can see here for Brazil minus how many people are working. We will study some if. Let's say department wise कितने salary pay होते हैं. मैंने data copy किया, control space control V किया, alt A M में duplicate remove करता हूँ. तो हमारे पास कुल मिला के only 7 department है. अब salary कितना pay करते हैं एक department को. Let's write salary is equal to sum if. Sum if करने पर tap करो, range पूछ रहा है किस range में ढूंढना है. अपना department range है, comma किया, फिर बोलता है क्या ढूंढना है, हमें फाइनेंस ढूंढना है. जब फाइनेंस मिल जाएगा फिर क्या करना है, हमें सम निकालना है. किसका निकालना है, सैलरी का निकालना है. सैलरी कॉलम सेलेक्ट कर लेंगे, इंटर करेंगे तो एक डिपार्टमेंट की सैलरी पे होता है. अब ऑल्ट एच के कर लेंगे, कॉमा फॉर्मेट में आ जाएगा जो कैसे दिखा चाहिए अपने को. तो फाइनेंस को 14 मिलियन, अकाउंटिंग 11 मिलियन, आईटी सब हाई पेइंग डिपार्टमेंट है. आईटी आजकल आईटी का बहुत जोर है ब्रो. So we are going to do the count if for how many departments, how many males and females people are there. So I will have selected the row both and pasted here. Okay, now what I will do, I will just remove the duplicate, control space alt am. Okay, now I can see this one. I will apply filter, control shift l, and I will arrange with department, accounting male female, engineering male female, finance male female, like this. Now let's see how many counts they are. Is equal to count ifs. Now we have taken two conditions, count if criteria range one. My criteria range one is department, comma, coming back, department accounting. Criteria range two is male female, comma, coming back, female gender. Now you can see this one. So we are going to do the count if for how many departments, how many males and females people are there.
So I will have copy selected these row both and paste it here. Okay, now what I will do, I will just remove the duplicate. Control space alt AM. Okay, now I can see this one. I will apply filter, control shift L, and I will arrange with department: accounting male, female, engineering male, female, finance male, female, like this. Now let's see how many counts they are. Is equal to count ifs. Now we have taken two condition: count if criteria range one. My criteria range one is department, comma, coming back, department accounting. Criteria range two is male, female, comma, coming back, female, gender. Now you can see this one. So total, you know, remember we have 1000. अब हम count if करेंगे. हम जानना चाहते हैं किस department में कितने employee है. Count if, ठीक है, number of employee, ठीक है, is equal to count if. क्या count करना है हमें, डिपार्टमेंट में काउंट करना है, इस डी रेंज में क्या काउंट करना है, फाइनेंस. तो फाइनेंस 120 लोग है, ठीक है, तो ये एम्प्लॉय काउंट हो गया. फाइनेंस में 120 है, अकाउंटिंग में 96, सब जगह आईटी में है. तो एवरेज कितना पे करते, इज इक्वल टू सैलरी डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ एम्प्लॉय. हम एवरेज एक बंदे को पे कर रहे हैं फाइनेंस में 1,22,000, 1,23,000. सबसे कम पे होता है एवरेज आईटी गाय को, प्रैक्टिकली आजकल आईटी गाय ही ज्यादा मिलते हैं. सो यू कैन सी नंबर ऑफ एम्प्लॉय, सैलरी. सो हमने डेटा जब सॉफ्टवेयर से निकाला, इसमें फॉर्मेटिंग सही नहीं, किसमें स्पेस आता, किसमें लाइन ब्रेक है, तो स्पेस के लिए मैंने ट्रिम यूज करके इसको ठीक कर दिया. फिर मैंने प्रॉपर सॉफ्ट फॉर्मूला आके मैंने इसको पहला अक्षर फर्स्ट लेटर कैपिटलाइज कर दिया. फिर जब मैं एक्स लुकअप कर रहा हूँ तो यहाँ पे किसी किसी में नहीं आ रहा. जब नहीं आज चेक, क्यों नहीं आज चेक किया, तो पता चला लाइन ब्रेक है. अब लाइन ब्रेक को हटाना है तो कॉलम को सिलेक्ट किया मैंने, कंट्रोल एच से रिप्लेस विंडो खुल जाता है. कंट्रोल एफ से फाइंड विंडो खुलेगा, एच से रिप्लेस विंडो. यहाँ पे क्या फाइंड करना है मेरे को, लाइन ब्रेक, जिसका सॉफ्टवेयर था कंट्रोल जे. लाइन ब्रेक हो गया, रिप्लेस ऑल करो, 12 रिप्लेस हो गया, फिर से रिप्लेस ऑल करो, कंट्रोल जे, रिप्लेस ऑल, ठीक है. अब ये रिप्लेस हट गया, यहाँ पे फ्रॉम डेटा आ गया. अब यहाँ पे डेटा नहीं आ रहा, कुछ और रीजन को चेक करना पड़ेगा. जब हम सॉफ्टवेयर डेटा निकालते हैं ना, तो बहुत से मिस्टेक होती है. फॉर एग्जांपल यहाँ पे क्या है, ये सारे स्मॉल लेटर में नेम है, यहाँ पे नेम का पहला लेटर बड़ा है, यहाँ पे सारा कैप्स लॉक में, बट आप देख सकते ज्यादा स्पेस है, कहीं पे कम स्पेस है, इसको ठीक करना है. तो इसको ठीक करने के पहले हम करेंगे ट्रिम, इज इक्वल टी आर आई एम. ट्रिम करके हम ये फुल नेम सेलेक्ट करेंगे, तो अब देखो सारे डेटा में ये नाम, अभी स्पेस, जो एक्स्ट्रा स्पेस था, जो एक्स्ट्रा इंटर था, ये सब ठीक हो गया. फर्स्ट थिंग. सेकेंड, अब मुझे क्या कर, इसको मैं चाहता हूँ कि नाम का पहला अक्षर बड़ा हो जाए, तो प्रॉपर इस्तेमाल करेंगे, इज इक्वल टू पी आर ओ पी ई आर, प्रॉपर. अब इसमें सेलेक्ट इंटर किया, अब देख सारे नाम का पहला अक्षर बड़ा हो गया, ठीक है. अब पर इसको अपने दोनों को स्पेशल पेस्ट कर लेंगे, कंट्रोल सी और टी एस वी करके स्पेशल पेस्ट कर देंगे, ठीक है. पर यहाँ पे देखो, जब इसको इंटर एडिट कर रहा हूँ तो क्या दिख रहा है, अभी एक ही लाइन, दो लाइन में दिख रहा है. इसको अगले वीडियो में बताएंगे मैं. जब आप कोई सॉफ्टवेयर से डाटा डाउनलोड करते हैं, हमें कुछ कभी कभी एक्स्ट्रा स्पेस मिल जाता है, ये सारे बहुत सारे एक्स्ट्रा स्पेस. अब इसको एक ही जाके एडिट नहीं कर सकते हम लोग, ठीक है ना. कभी कभी क्या होता है, एक ही को तीन लाइनें ब्रेक कर देता है सॉफ्टवेयर में, ठीक है. कभी एक लाइन में, कभी दो लाइनें ब्रेक कर दे, अब दो लाइन ब्रेक किया है. इसलिए ठीक करने का शॉर्टकट है ट्रिम, इज इक्वल टू टी आर आई एम, टैप कर दो, ब्रैकेट खुल जाएगा, इसको सिलेक्ट कर दो, ठीक है. फिर नीचे कंट्रोल डी कर दो. अब इससे क्या होगा, देखो सब एक लाइन में आ गया. इसको स्पेशल पेस्ट करेंगे, कंट्रोल सी और टी एस वी से स्पेशल पेस्ट कर देंगे. अब देखो ये करेक्ट हो गया डेटा, ठीक है. अब इसको हम डिलीट मार सकते हैं, कंट्रोल में से डिलीट मार दिया हमने. तो इज इक्वल टू ट्रिम करके हम ठीक कर सकते हैं, अगर स्पेस एक्स्ट्रा कुछ हो रखा है तो. समटाइम्स हम डेटा निकालते हैं सॉफ्टवेयर से तो उसमें नाम प्रॉपर नहीं है, कभी नाम क्या फुल कैप्स लॉक में आ जाएगा, कभी फुल स्मॉल में आ जाएगा, कभी ठीक से आएगा. इसको ठीक कैसे करेंगे, इज इक्वल टू प्रॉपर लिखेंगे, पी आर ओ पी ई आर, प्रॉपर करके यहाँ पे आके सेलेक्ट कर लेंगे, इंटर. इससे क्या होगा, सही नाम जो है अब ठीक से आने लगेगा.
नाम के आगे पीटर पैटर्न जो भी है लुका नेलॉन्स तो नाम प्रॉपर आ गया, पहले सही नहीं था, इसको कहते प्रॉपर। हमें पता है कितनी बार क्या होता है कि डुप्लीकेसी मिल जाती है हमें फाइल में, ठीक है, वर्क करते हैं प्रैक्टिकल लाइफ में, तो हमें इसको यूनिक बनाना पड़ेगा। अब ये डुप्लीकेट है तो क्या करें, कॉन्कैटिनेट करेंगे, इक्वल टू कॉन्कैटिनेट। कॉन्कैटिनेट से क्या होता है कि दो सेल कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर मैं कुछ भी डाल सकता हूँ, यहाँ पे मतलब इस अंडरस्कोर डाल दो, कुछ भी डाल दो, फिर कॉमा एंड नेम, इससे क्या होगा ये अंडरस्कोर करके नेम को मर्ज कर देगा ऐसे करके, ठीक है। ऐसे कॉन्कैटिनेट में एक और ऐड कर सकते हो, यहाँ पे आके कॉमा कर दो, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लेट से एंड कर दो, फिर यहाँ पे कॉमा करके क्या लेना, जॉब टाइटल लेना, जॉब टाइटल सिलेक्ट कर ले, जॉब टाइटल सिलेक्ट करके कॉमा। अब मेरे को क्या मिल रहा है, कंट्रोल डी से डाउन हो गया और ओ सी है, मेरे को मिल गया एम्प्लॉई आई डी नेम एंड उसका जॉब टाइटल, सो कॉन्कैटिनेट कहते हैं। अब प्राइमरी की हो गया, आपसे कुछ भी सर्च कर सकते हो। अभी हम एक्स लुकअप सीखेंगे, मतलब फाइंडिंग करना, यहाँ पे अली है, इसका जेंडर क्या है, एक्स लुकअप, ये नाम फाइंड करना है, ये नाम किस में फाइंड करना है, इस नेम में फाइंड करना है, फाइंड कर ले तो क्या आना चाहिए अपने को, इसका जेंडर आना चाहिए, इंटर जेंडर आ गया, अगेन ट्राई कर दो, इज इक्वल टू एक्स लुकअप, क्या फाइंड करना है, अली का नाम फाइंड करना है, किस में करना है, कॉमा करके डेटा में आ गया मैं, इसमें इस बी कॉलम में नाम है, बी को सिलेक्ट कर लिया मैंने, फिर कॉमा प्रेस किया, अब इसका क्या ऑथेंटिसिटी करना है, लेके आना है, कॉलम जी है, फिर स्पेस किया, कंट्रोल स्पेस जी सिलेक्ट हो गया, इंटर। अब इस जी को पूरा सिलेक्ट करके कंट्रोल डी कर देंगे, हो गया। अब फिर से करते हैं बोनस का, इज इक्वल टू एक्स लुकअप, किसको कितना बोनस मिलता है, एक्स लुकअप अली को कितना मिल रहा है, अली का नाम सिलेक्ट किया, अली का नाम किस में है, फुल नेम है अली का नाम है, बोनस कहाँ पे, बोनस यहाँ पे कहीं पे है, बोनस यहाँ पे, इंटर कर दिया। अब हम पीवोट लगाना सीखेंगे, पाइवोट, पहले डेटा को सिलेक्ट करने कंट्रोल एस सिलेक्ट कर लेंगे, फिर ऑल्ट एन वी या फिर इंसर्ट से जाके भी आप जा सकते पीवोट पे, एंड फ्रॉम टेबल रेंज किया हमने, ये आ जाएगा या पूछेगा न्यू सीट एग्जिस्टिंग सीट, हम न्यू सीट पे क्लिक करके बस इंटर प्रेस करेंगे, डेटा यहाँ पे आ जाएगा। तो विंडो छोटा कर लेते हैं। अब हमें चाहिए क्या, हमें जानना है किधर डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट रो में डाल देंगे बस इतने, अकाउंटिंग इंजीनियरिंग सब डिपार्टमेंट है, किस डिपार्टमेंट कितने आदमी है या कितने बंदे हैं, सो यू कैन सिलेक्ट एनीथिंग एंड पुट इन द वैल्यू, यहाँ पे काउंट करके आ जाएगा, तो मैं काउंट देख रहा हूँ, काउंटिंग 96 लोग है, फाइनेंस इंजीनियर, ठीक है। अब हम जानना है कितने मेल कितने फीमेल है, इसको कॉलम में डाल देंगे हम यहाँ पे, अब वही हो जाएगा, फीमेल 53 है, मेल 43 है, टोटल 96 है, ठीक है, अकाउंटिंग डिपार्टमेंट, इंजीनियर डिपार्टमेंट 78 और 158, सेम वाइज आप एज वाइज कुछ फिल्टर लगा सकते हैं। अब हम फिल्टर लगाना सीखेंगे, फिल्टर लगाने के लिए शिफ्ट स्पेस करके कंट्रोल शिफ्ट एल करेंगे, मतलब जिस रो फिल्टर लगाना है उसको शिफ्ट स्पेस सेलेक्ट कर लो, कंट्रोल शिफ्ट एल करो उस रो पे, तो फिल्टर लग जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले रो पे गए हम लोग, शिफ्ट स्पेस के रो सेलेक्ट हुआ, कंट्रोल शिफ्ट एल से फिल्टर लग गया। फिल्टर लगाने में बहुत कुछ कर सकते हैं, जस्ट लाइक हमें सॉर्टिंग करना ए टू जेड, हम एम्प्लॉई आईडी से सॉर्टिंग कर ली है, हमें सॉर्टिंग करना है नाम ए टू जेड, ये नाम ए सॉर्टिंग हो गया, हमें जॉब टाइटल वाइज सॉर्टिंग करना ए टू जेड, जॉब टाइटल वाइज सॉर्टिंग हो गया, लेट से हमें सिलेक्ट करना है, फिल्टर करना है, लेट से फिल्टर करना आईटी डिपार्टमेंट का, हम आईटी डिपार्टमेंट से फिल्टर कर सकते हैं, अब सिर्फ आईटी के लोग दिखेंगे हमें, आईटी में कौन से डिपार्टमेंट, कौन से मैन्युफैक्चरिंग में कितने आईटी पीपल है वो हम देख सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग फिल्टर करके, उसके अंदर मेल कितने हैं, मेल फिल्टर, उसके अंदर एशियन कितने हैं या लैटिनो कितने हैं। अब देखो हमारे आईटी डिपार्टमेंट में मैन्युफैक्चरिंग के अंदर मेल लैटिनो 7 लोग हैं। आज नंबरिंग सीखेंगे, ऐसे में नंबरिंग लो सिंपली 1-2 प्रेस करके और ट्रैक करते हैं, आपने भी किया होगा स्टार्टिंग से, कोई दिक्कत नहीं है। सेकेंड लोग क्या करते हैं, 1 कर देंगे इज इक्वल टू अप्रो प्लस 1 करके 2 कर देते हैं, फिर कॉपी करके फॉर्मूले से पेस्ट कर देंगे तो नंबरिंग हो जाता है। इसका प्रॉब्लम क्या है, आप लेट से कोई रो ऊपर से मूव करते हो तो क्या हो जाता है, इसका आपका नंबरिंग खराब हो जाता है। फिर आता है सीक्वेंस, जो कि हमें यूज करना चाहिए, सीक्वेंस करके हम लेकिन 17 काउंट चाहिए, 18 काउंट चाहिए, 18 लिख देंगे यहाँ पे, यहाँ 18 अकाउंट आ गया,
अब मैं किसी को भी मूव करता हूँ, जैसे 15 को मूव करके ऊपर मूव कर देता हूँ। देखो मूव तो हुआ बट नंबरिंग ऑटोमेटिक ठीक हो गया। एक और मूव करते ये इलियास इजाबेल को रॉबर्ट नीचे, नंबरिंग चेंज हो गया। सो दिस इज हाउ यू शुड डू। आज नंबरिंग सीखेंगे। ऐसे में नंबरिंग लोग सिंपली 1-2 प्रेस करके और ट्रैक करते हैं, आपने भी किया होगा स्टार्टिंग से, कोई दिक्कत नहीं है। सेकेंड लोग क्या करते हैं, 1 कर देंगे इज इक्वल टू अप्रो प्लस 1 करके 2 कर देते हैं, फिर कॉपी करके फॉर्मूले से पेस्ट कर देंगे तो नंबरिंग हो जाता है। इसका प्रॉब्लम क्या है, आप लेफ्ट से कोई रो ऊपर से मूव करते हो तो क्या हो जाता है, इसका आपका नंबरिंग खराब हो जाता है। फिर आता है सीक्वेंस, जो कि हमें यूज करना चाहिए। सीक्वेंस करके हम लेट्स से 17 काउंट चाहिए, 18 काउंट चाहिए, 18 लिख देंगे यहाँ पे, यहाँ 18 अकाउंट आ गया। अब मैं किसी को भी मूव करता हूँ, जैसे 15 को मूव करके ऊपर मूव कर देता हूँ। देखो मूव तो हुआ बट नंबरिंग ऑटोमेटिक ठीक हो गया। एक और मूव करते ये इलियास इजाबेल को रॉबर्ट नीचे, नंबरिंग चेंज हो गया। सो दिस इज हाउ यू शुड डू। हम देखेंगे भाई एक्स लुकअप विद मल्टीपल क्राइटेरिया। अब इस केस में क्या है, कंडीशन फॉर्मेटिंग जब करता हूं मैं यहां पे हाईलाइट सेल हैविंग डुप्लीकेट वैल्यू, मुझे दिख रहा है कीबोर्ड का डुप्लीकेट वैल्यू है। मैं सॉर्टिंग भी कर सकता हूं, फिल्टर बाय कलर भी कर सकता हूं, तो सारे चार डुप्लीकेट ऊपर आ जाएंगे। ठीक है, अब देखते हैं यहां पे मेरे पास एम्प्लॉई आईडी है, एक एम्प्लॉई दो नेम है, दो क्राइटेरिया है इक्वल टू एक्स लुकअप। पहला लुकअप वैल्यू क्या है, एम्प्लॉई आईडी, यहाँ पे मैं एंड साइन ऐड करके सेकेंड लुकअप ले लूंगा, ये वाला कॉमा कर दूंगा। यहाँ पे लुकअप है एम्प्लॉई आईडी, पूरा कॉलम सिलेक्ट करके फिर एंड सिंबल डाल के नाम ले लूंगा पूरा, कॉमा, और फिर जाके अपना एनुअल सैलरी पे जाके पूरा सिलेक्ट कर लूंगा, इंटर करूंगा। आपको हमने डबल क्राइटेरिया लिया है आईडी एंड नेम दोनों जगह पे। हमने पहले समीप देख चुका, समीप में क्या है कि एक ट्रेन से एक डेटा लेके आते हैं, क्राइटेरिया एक होता है, समीप से मल्टीपल क्राइटेरिया होता है। इज इक्वल टू सम इफ्स करता हूं मैं, समीप्स में पहले सम रेंज सेलेक्ट करते हैं, हमें किस रेंज का सम करना है, हमें एनुअल सैलरी का सम करना है, सिलेक्ट किया। फिर बोलता है क्राइटेरिया 1 रेंज सेलेक्ट करो, क्राइटेरिया 1 जो मेरा डिपार्टमेंट है, रेंज सेलेक्ट किया, इसमें हमें फाइनेंस सर्च करना है, कॉमा किया। फिर हम आ जाएंगे क्राइटेरिया 2 रेंज में जो कि जेंडर है, जेंडर में आके मेल सेलेक्ट कर लेंगे। एक सिलेक्शन में लेफ्ट साइड में तो एक सिलेक्शन अप साइड में, मैंने जान के से रखा है कि यू अंडरस्टैंड। अब यहाँ पे बस लेके कंट्रोल डी कर दूंगा। अभी कंट्रोल डी करने से क्या हुआ, देखो फॉर्मूला क्या मूव हो रहा है, क्योंकि हमने मेल को फ्रीज नहीं किया है। ठीक है, जो फ्रीज करना पड़ेगा, मेल है मेरा C1 में, मैं रो को फ्रीज करूंगा तो $1 लगा दूंगा। ठीक है, अब इसको कॉपी यहाँ पेस्ट कर रहा हूँ। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, कंडीशन फॉर्मेटिंग बात करते हैं। ठीक है, यहाँ पे देख रहे हो सी कॉलम कंडीशन फॉर्मेटिंग लगा है, सिलेक्ट कर ले कॉलम को, कंडीशन फॉर्मेटिंग जाके रिमूव रूल्स क्लियर रूल्स कर देंगे सिलेक्टेड सेल्स पे। अब पहला कंडीशन फॉर्मेटिंग मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ, लेट्स ऑल प्लेस कॉलम सिलेक्ट करेंगे शिफ्ट कंट्रोल स्पेस से, कंडीशन फॉर्मेटिंग हाईलाइट सेल रूल टेक्स कंटेंट्स लिख लेते हैं एनालिस्ट, एनालिस्ट करके सारा हाईलाइट हो गया। हमें हाईलाइट करना है एज, जिसका एज होगा मोर देन वॉट एवर, ले 40-60 लेते हैं, बिटवीन कर लेते हैं, लेट से बिटवीन 40-50, जितने लोग 40-50 हो जाएंगे वो सब हाईलाइट हो जाएंगे। अब कंडीशन हाईलाइट करने वाले इसको फिल्टर भी कर सकते हैं, सॉर्ट बाय कलर या फिल्टर बाय कलर भी कर सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, नाउ वी विल डू दिस काउंट इफ इन द पिवट वे। ओके, सो आई विल गो टू द मेन डेटा, आई विल डू कंट्रोल ए सिलेक्ट ऑल डेटा, ऑल्ट एंड वी, और यू कैन डायरेक्टली गो फ्रॉम इंसर्ट देन फ्रॉम टेबल रेंज, आई विल नाउ क्लिक ऑन एग्जिस्टिंग वर्कशीट, देन दिस लोकेशन विंडो विल पॉप अप, देन आफ्टर कम टू योर फाइल वेयर यू वांट टू गेट डेटा, आई विल मेक इट क्लिक दिस सेल हियर एंड प्रेस एंटर। Now it has appeared here. Now I will take department in the column, in the row, my mistake. Then after gender in the row. Then for count, you can choose anything. I will just check employee ID in the value because we'll do the counting. So you can get the counting. Now right click here, pivot option, display, classic pivot, okay. And I will remove the subtotal B.
Now you can see here accounting 53, accounting 53. Let me close this one. Accounting 53, 43, 78, engineering, male, female. Now I will agenda, I will sort it by A to Z, male, female, simply, female, male.